आपका पसंदीदा कफ सिरप आपके लिए कितना सुरक्षित है? GW वसाका है पूर्ण हर्बल खांसी सिरप जो अडूसा और तुलसी के साथ 20 अन्य जड़ी बूटियों के अद्भुत मेल से बना हुआ है। ये बलगम को ढीला करके बाहर निकाल देता है। पुराने से पुरानी खांसी हो या सर्दी जुकाम हो, नजला हो, गर्म पानी के साथ 2 चम्मच कप में डाल के दिन में 4 बार लेने से इससे अत्यधिक लाभ मिलता है। ये सरल भी है, सस्ता भी है। आज ही प्रयोग करें। कोरोना काल में GW वसाका की एक बोतल हर घर में होनी ही चाहिए। छाती में बलगम व जकड़न जैसी परेशानी से तुरंत राहत देता है। बलगम का दुश्मन नंबर 1 GW वसाका। जिस खांसी सिरप में कोई सुस्ती नहीं, कोई दुष्प्रभाव नहीं, जो है शर्करा मुक्त, वो है GW वसाका। गोल्ड वाटर 1989 से लगातार आपके भरोसे पे खरा उतरता रहा है। आपके नजदीकी मेडिकल स्टोर पे भी उपलब्ध है।